बैक टू माय चैनल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन की घंटी है उसे भी प्रेस करना मत भूलिएगा, आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज मैं इस चीज़ का अनबॉक्सिंग करूँगी। ये है HP का वायरलेस कीबोर्ड विथ माउस। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, कल ही मुझे रिसीव हो चुका था। तो इसका मैं अनबॉक्सिंग करूँगी और इसको मैं लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके आपको दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो अनबॉक्सिंग के लिए आपको चाहिए कटर, तो इससे मैं कट करके आपको दिखाऊंगी। इसको काट देते हैं, तो देखते हैं कैसा मुझे रिसीव हुआ है। HP का तो लोगो है इसमें, आपको कनेक्ट करके भी दिखाऊंगी लैपटॉप के साथ। कुछ इस प्रकार का है मेरा ये कीबोर्ड वायरलेस वाला। तो इसको कुछ DIY कर लूँगी, इसको साइड में कर लेती हूँ, तो इसका भी कोई ज़रूरत नहीं है इसको। तो गाइस ये कुछ मुझे इस प्रकार से रिसीव हुआ था। यहाँ पे आप HP का लोगो देख पा रहे होंगे और ये है मल्टीमीडिया वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस। और यहाँ पे साइड में उसका कुछ फीचर्स दिया गया है, तो आपको मैं बाद में बताऊँगी। और इसका प्राइस की हम बात करेंगे तो इसका प्राइस मुझे अराउंड 199 में मिल गया था। यहाँ पे प्राइस आपको दिख पा रही होगी, मुझे देखिए यहाँ पे इसका प्राइस मेंशन किया गया है। और ये मुझे फ्लिपकार्ट से आई थिंक 1399 प्राइस में मिल गया था। तो डिस्काउंट था, उसमें डिस्काउंट चलकर मुझे दे दिए थे। तो इसको खोल के दिखाती हूँ ये कैसा मुझे रिसीव हुआ है। तो चलिए गाइस इसको भी कवर से निकाल लेते हैं। टंटड़ा, ये रहा मेरा कीबोर्ड। तो इसके साथ क्या क्या मिला है वो भी देख लेते हैं। तो इसके साथ है एक वायरलेस माउस, तो इसको साइड में रख देते हैं। ये रहा एक माउस और इसके साथ 3 बैटरी मिला है। इसके साथ और एक मिला है वायरलेस डंगल। ये सारे वायरलेस आपको मिलेगा। तो चलिए एक एक करके आपको खोल के दिखाती हूँ। पहले देख लेते हैं कीबोर्ड। वाओ गाइस, पूरा ब्लैक बॉडी का इसका मिला है मुझे। और ये कुछ मैनुअल दिया गया है, टाइम मिलकर आप पढ़ सकते हो। ये रहा एक, तो इसको भी साइड में रख देते हैं। ये रहा कीबोर्ड, को भी फाड़ देते हैं। इसमें भी HP का लोगो दिया गया है। वाओ गाइस, कितने क्यूट लग रहा है ना, मुझे सोप जैसा लग रहा है। तो इसके साथ मुझे मिला ये कीबोर्ड और एक माउस छोटू सा, और इसमें 3 बैटरी है और एक वायरलेस डंगल। तो बैटरी इसमें डाल के देखते हैं ये कैसा काम करता है। तो ये रहा बैटरी। इस माउस में आपको 2 बैटरी डालने को मिलता है और यहाँ कीबोर्ड में 1 बैटरी डालने को मिलता है। तो बैटरी इसमें डाल के देखते हैं ये कैसा काम करता है। हो गया। तो कैसा काम करता है ये ट्राई करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप रिसीवर को डाल के भी रख सकते हो जब आपको ज़रूरत ना पड़े। और यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का स्विच भी देखने को मिल जाएगा इस वायरलेस माउस में। तो चलिए इस कीबोर्ड को हम लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके देखते हैं। उल्टा पूरा दी।
आई। तो ये रिसीवर यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। ओके